अरे अरे मान जाओ भैया, मत जाओ वहाँ। आज मैं इन सालों को नहीं छोड़ूंगा। स्वराज और टोजन किंग खुद को समझते क्या है साले, अपने बाप को भूल गए हैं। पर भैया जी वहाँ जाकर आप करोगे क्या? उन 3 गधे की औलादों को उनकी औकात दिखाऊंगा मैं आज। तो भैया ये ट्रॉली तो छोड़ जाओ कम से कम। अरे हट रास्ते से तू। अरे भैया मत जाओ, ये तो गए आज। A few moments later. चला गया चांद कहाँ आसमां को छोड़ के। भैया अगर ट्रॉली छोड़ जाते कम से कम मैं उठाने तो आ जाता। लो अब भुग तो। अरे 13वीं में पनीर की सब्जी क्यों नहीं बनवाई? आलू की मैं नहीं खाऊंगा। सुल्तान पूरी गरम लाना आपकी बात। अरे इस घोड़े की 13वीं में तो खीर ही नहीं है।